हाय गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। गाइस, आप सोच रहे हो कि मेरी आवाज़ इतनी गूंज क्यों रही है? क्योंकि अभी है हम राजकोट में त्रंबा में, और ये है हमारे जो गुरु जी हैं उनका आश्रम, और ये है मंदिर। ये देखो, ये है गाइस, ये हमारे भगवान है ये लोग, और ये है मंदिर। ये है मंदिर। चलो अब नीचे से दिखाता हूँ आपको कैसा है मंदिर। चलो चलते हैं। और ये है, यहाँ से नीचे रहते हैं हम लोग। पहले प्रदक्षिणा घूम लेते हैं ना, है ना। चलो चलते हैं, प्रदक्षिणा घूम के मिलता आपको। चलो। और गाइस, यहाँ से भी एक रास्ता है नीचे उस गेट के बाहर जाने का। और आ गए हम प्रदक्षिणा फर के। तो चलो, अब एक घंटी तो है ही नहीं अंदर। चलो नीचे उतरते हैं। नीचे उतर चुके हैं गाइस, और फिर अब दिखाता हूँ बाहर से मंदिर कैसे। रुको भाई, चप्पल पहन दो, पैर जल लेंगे भाई, बहुत गर्मी है। चलो अब दिखाता हूँ। तो गाइस, ये है, यहाँ से हम जाते हैं मंदिर के अंदर, और ये रहा मंदिर। ये देखो। तो गाइस, ये है मंदिर। फोटो लीजिए। तो गाइस, अभी मैं लाऊंगा आपको यहाँ के हेड इंचार्ज से। तो गाइस, ये है हमारे यहाँ के हेड इंचार्ज। हाय गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। गाइस, आप सोच रहे हो कि मेरी आवाज़ इतनी गूंज क्यों रही है? क्योंकि अभी है हम राजकोट में त्रंबा में, और ये है हमारे जो गुरु जी हैं उनका आश्रम, और ये है मंदिर। ये देखो, ये है गाइस, ये हमारे भगवान है ये लोग, और ये है मंदिर। ये है मंदिर। चलो अब नीचे से दिखाता हूँ आपको कैसा है मंदिर। चलो चलते हैं। और ये है, यहाँ से नीचे रहते हैं हम लोग। पहले प्रदक्षिणा घूम लेते हैं ना, है ना। चलो चलते हैं, प्रदक्षिणा घूम के मिलता आपको। चलो। और गाइस, यहाँ से भी एक रास्ता है नीचे उस गेट के बाहर जाने का। और आ गए हम प्रदक्षिणा फर के। तो चलो, अब एक घंटी तो है ही नहीं अंदर। चलो नीचे उतरते हैं। नीचे उतर चुके हैं गाइस, और फिर अब दिखाता हूँ बाहर से मंदिर कैसे। रुको भाई, चप्पल पहन दो, पैर जल लेंगे भाई, बहुत गर्मी है। चलो अब दिखाता हूँ। तो गाइस, ये है, यहाँ से हम जाते हैं मंदिर के अंदर, और ये रहा मंदिर। ये देखो। तो गाइस, ये है मंदिर। फोटो लीजिए। तो गाइस, अभी मैं लाऊंगा आपको यहाँ के हेड इंचार्ज से। तो गाइस, ये है हमारे यहाँ के हेड इंचार्ज। इसके बाजू में है शंकर भगवान और पार्वती जी का मंदिर। ये देखो। चलो चलते हैं। एक मिनट। अभी हम जा रहे हैं नाश्ता करने। चलो चलते हैं। तो हम नाश्ता करने आ चुके हैं यहाँ पे। आ जाओ, खाते हैं कुछ। तो हमारा खाना आ चुका है, घूघरा। चलो खाते हैं। गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो गाइस, आज हम जा रहे हैं वापस मुंबई। तो अभी हम गाड़ी आ गई हमारी, मतलब। तो अभी चलो हम लोग मंदिर में दर्शन करने चलते हैं। आ जाओ।
चलो गाइस दर्शन करते हैं भगवान के। चलो चलो गाइस बाहर चलते हैं, आ जाओ। गाइस ये देखो ये मंदिर। चलो अभी निकलते हम लोग सीधा मुंबई के लिए हमारी गाड़ी में। चलो चलते हैं, आ जाओ। तो गाइस चलो निकलते हैं, आ जाओ। तो गाइस अभी बटुक भोजन हो चुका है और अभी हम जा रहे हैं वापस त्रंबा। चलो चलते हैं। ये जो जगह है यहाँ पे हम सब लोग बैठ के खाना खाते हैं और अभी हम आश्रम में आ चुके हैं और यहाँ पे है मंदिर। ये देखो यहाँ पे लिखा है बापा सीताराम और ये है हमारे भगवान जो है मोहनदास बापा, श्यामला बापा और भजनदास बापा। ये देखो मंदिर। चलो गाइस अभी चलते हैं बाहर, आ जाओ। चलो आ जाओ। चलो अभी खिलाते हैं सबको, आ जाओ। कमला बापानी जय, आत्माराम बापानी जय, बजरंगदास बापानी जय, मोहनदास बापानी जय। जय जय सीताराम बापा से। अरे गाइस अभी हम जा रहे हैं बटुक भोजन कराने, मतलब बच्चों को हम लोग अभी खाना खिलाएंगे, उसको बोलते हैं हमारे यहाँ पे बटुक भोजन। तो चलो चलते हैं, जाओ। गाइस अभी जहाँ पे हमको बटुक भोजन करवाना है हम वहाँ पे आ चुके हैं और बच्चे भी सारे आ चुके हैं। चलो चलते हैं। गाइस ये है बच्चे, इनको हमको बटुक भोजन करवाना है, चलो करवाते हैं। तो गाइस अभी उनको बटुक भोजन कराने से पहले हम लोग यहाँ पे एक मंदिर है शंकर भगवान का, यहाँ पे आए शंकर भगवान का मंदिर है। ये देखो ये है मंदिर, तो यहाँ पे भी दर्शन करते हैं, आ जाओ। अरे बुक चलो गाइस चलते हैं अंदर। ये है मंदिर। भाई ये बहुत गर्म हो रहा है, बहुत गर्मी है ना इसलिए। ये देखो ये है मंदिर। चलो अंदर चलता है। आजा आप भी अंदर आ जाओ। शंकर भगवान का आ जाओ, आप भी अंदर आ जाओ। तो भाई अभी हम पैसे रख देते हैं इसके नीचे। चलो चलते हैं बाहर।
तो गाइस चलो अभी चलते हैं बाहर, आ जाओ। एक और मोबाइल बिठाते हैं, आ जाओ दोस्तों। चलो बाहर चलो, एक और है, एक और चलते हैं बाहर। और यहाँ पे दो गाइस, यहाँ पे बैठने के लिए बैठ सकते हैं। चलो अभी चप्पल पहनते हैं और बाहर चलते हैं। चलो हम रूम पे आ चुके हैं। और अगर आपको लोग अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब करना भूलना। नेक्स्ट समय तब तक के लिए बाय बाय।